अगर आप नया पोल्ट्री फार्म चला रहे हो तो इन 3 बड़ी गलतियों से बचो, वरना चूजे भी मरेंगे और पैसा भी डूबेगा। पहला है ज़्यादा चूजे एक जगह रखना। 1 स्क्वायर फीट में सिर्फ 5 से 6 चूजे रखो, ज़्यादा भरोगे तो दम घुटेगा, बीमारी फैलेगी। दूसरा पॉइंट है हवा का सही इंतजाम ना होना। बंद शेड में अमोनिया गैस बनती है जिससे चूजे बीमार पड़ते हैं। खिड़कियाँ और पंखा जरूर लगवाओ। तीसरा पॉइंट है गलत दाना देना। हर उम्र के लिए अलग फीड होता है, गलत टाइम पर गलत फीड दोगे तो ग्रोथ रुक जाएगी। इसीलिए इन तीनों गलतियों का विशेष ध्यान रखो। सही जानकारी सही फॉर्म चलेगा। और अगर असली टिप्स ऐसे ही चाहिए तो हमें फॉलो सब्सक्राइब जरूर से जरूर करो। धन्यवाद।